Welcome to Android Computer Tech. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. and like my video. And share my video to all friends. Thank you. Thank you. अस्सलामुअलैकुम एंड्रॉयड कंप्यूटर टेक में खुश आमदीद। मैं हूं आपका दोस्त अली अब्दुल्ला। दोस्तों, आज हम आपके लिए कोई वीडियो नहीं लेकर आए, बल्कि आज हमारे मेहमान भाई जिनका मैंने जिक्र किया था पिछली वीडियो में कि हमारे साथ एक हमारे मेहमान आ रहे हैं, तो वो तशरीफ़ ला चुके हैं और आज वो हमें एक एप्लीकेशन के ऊपर एक प्यारी सी वीडियो बनाकर ज़रूर देंगे। और आप हम उन मेहमान का नाम बताने से पहले इतनी बात कहेंगे कि आप हमारे चैनल एंड्रॉयड कंप्यूटर टेक को सब्सक्राइब करें, साथ में लगे बेल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें और इसे ऑल पर सेट कर दें, ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। इससे पहले कि मैं मेहमान भाई का नाम बताऊं, मैं आप लोगों से एक और बात करूंगा कि हमारा व्हाट्सएप और टेलीग्राम पर एंड्रॉयड कंप्यूटर टेक के नाम से ग्रुप भी है। जो लोग ज्वाइन करना चाहते हैं वो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में या चैनल के अबाउट में सलमान जाट साहब की चैट का लिंक लगा हुआ है, इसके ऊपर क्लिक करें, या टेलीग्राम का लिंक है उसके ऊपर क्लिक करें और एंड्रॉयड कंप्यूटर टेक में ज्वाइन हो जाएं। नाम बताऊंगा जी, उनका नाम है अवैस रज़ा, हाफिज़ अवैस रज़ा भाई, अकाड़ा से उनका ताल्लुक़ है और आज वो हमें वीडियो बनाकर दे रहे हैं। तो अब हम चलते हैं वीडियो की तरफ। Ready? Zero button, select home button. अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मुझे कहते हैं हाफिज़ मोहम्मद अवैस और मैं एंड्रॉयड कंप्यूटर टेक चैनल तमाम दोस्तों को प्यार भरा सलाम। और जनाब, उम्मीद है तमाम दोस्त खैरियत से होंगे जनाब। तो आज आपके लिए एक बहुत ही प्यारा सा ट्यूटोरियल लेकर हाज़िर हुआ हूँ एक ऐप पर। वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन को ऑन कर लें। तो आज की वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं तमाम एडमिन टीम का, एंड्रॉयड कंप्यूटर टेक की एडमिन टीम का शुक्रगुजार हूं, जिन्होंने हमें अपने मलफूजात पेश करने का Accessibility button. Back button. मौका दिया। तो जनाब, अब हम Search. DU recorder app is using micro. Back button. तो जनाब अब हम अपना वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये है ZEDGE रिंगटोन्स मेरे पास मौजूद है। तो आपको मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जनाब ड्राइव का लिंक दे दिया जाएगा। तो मैं ZEDGE. इसको मैं ओपन करता हूँ। ये ZEDGE रिंगटोन है, इसके अंदर हम रिंगटोन्स अपने जैसी मर्जी चाहे हम लगा सकते हैं, ठीक है। मैं इसको ओपन कर रहा हूँ। ZEDGE. ओपन हो गई है। ये ऑनलाइन चलती है, इससे डाउनलोड होते हैं रिंगटोन्स नोटिफिकेशन। Wallpapers. वॉलपेपर्स Login button. सबसे ऊपर बटन है, नीचे Login button. लॉगिन बटन, Wallpapers. वॉलपेपर्स, Video वीडियो wallpapers. वॉलपेपर्स, Ringtones. रिंगटोन्स, Notification sounds. नोटिफिकेशन साउंड्स, Premium. प्रीमियम, Space. Upload content. अपलोड कंटेंट, Saved. सेव्ड। Space. इसमें से आपने किसी को नहीं छेड़ना, आपने जाना है सिर्फ Notification stream. या Notification sounds. इसमें Ringtones. या रिंगटोन्स या नोटिफिकेशन साउंड्स में। पहले मैं चलता हूँ नोटिफिकेशन साउंड में। आपको दोस्तों बता दूँ कि छोटी छोटी रिंगटोन्स हैं, छोटी छोटी रिंगटोन्स हैं जैसे हम मैसेज की लगा सकते हैं इस तरह से। तो मैं नोटिफिकेशन में Premium. चलता हूँ। Notification sounds. ZEDGE. इसमें दोस्तों आपको फोल्डर वाइज शो होंगे। हर फोल्डर के बाद अनलेबल का बटन बोलेगा, क्योंकि मैं एजिशो यूज़ कर रहा हूँ इसलिए मेरे Button. 3M Apple. Button. ये बटन बोल रहा है। 343 KO. No. Oh. 3M इसमें Apple Pay. आपो का फोल्डर ओपन करता हूँ। इसके अंदर आपको ये भी बता दूँ कि स्क्रीन के दरमियान से उंगली रखेंगे तो आपको Apple A1S. नज़र आ जाएगी। इसको मैं चलाऊँगा तो इसके ऊपर भी दो अनलेबल बटन है, नीचे भी। डाउनलोड आपने यहाँ से नहीं करना, डाउनलोड इसको मोर ऑप्शन से मैं करता। पहले इसको चला के देख लेते हैं कि हमने डाउनलोड करनी है या नहीं करनी। Progress.
100. Apple, pay 1s. 100. ये इससे आगे वाली ट्यून ये भी ट्यून, इसको मैं डाउनलोड कर। More options button. जो इसके साथ मेरा ख्याल में भारी से अगर आपको टॉकबैक की आवाज़ सुनाई दे रही हो तो माजरत, क्योंकि उसका साउंड सी ऐसा है, मैंने ऐसा साउंड लगाया हुआ है। Download. इसको डाउनलोड ZEDGE. करता हूँ। Item downloaded. ये आइटम डाउनलोडेड हो गया है जनाब। Back button. तो अब मैं रिंगटोन्स वाले Home फोल्डर में जाके selected. आपको सर्च करके भी दिखाता हूँ। सर्च आप नोटिफिकेशन में भी कर सकते हैं, लेकिन रिंगटोन्स की आपको रिंगटोन्स 1M ippen ding ippen. Ding. Back button. Video wallpapers. Ringtones. रिंगटोन्स में ZEDGE. आ गए जनाब। अब मैं ओपन करूँगा। 2M ippen original 317K 417K Ertigal music article Ertigal music ringtone मैंने folder open कर लिया है। soundtracks article Ertigal music ringtone media volume 65 70 80 89 100 अब आपको ट्यून की आवाज़ ऊपर ज़्यादा article सुनाई देगी। Ertigal music ringtone soundtracks Turkish ये music पहले ही मैंने प्ले किया। progress 100 Our position मैंने वहाँ से 100 उसको स्टॉप कर दिया। तो मैं अब मोर ऑप्शंस में More चलता हूँ। options button. Download इसको ZEDGE. डाउनलोड कर देते हैं। ठीक है, Item downloaded. ये फोल्डर, Back button. ये भी फोल्डर वाइज Home इशू होंगे selected. जैसे उसमें थे। 417K Ertigal music article Ertic तो ये 1M सारे let me हैं love you. मतलब ना। Back button. मैं नीचे करके इसको आपको सर्च भी करके दिखा देता हूँ। सर्च कैसे होता है। Categories. Home search. Search सर्च ZEDGE पे text क्लिक किया box. Showing English. और US. यहाँ पे Xiaomi select Oppo F11 select Vivo इसका 2020 नहीं select Samsung Galaxy सैमसंग गैलेक्सी में selected. सिलेक्ट करता हूँ। अभी इसके सर्च हो रहा है। English. US. 464 notifications. ये इसके नोटिफिकेशन भी आ गए और ट्यून्स 722 भी आ गई हैं कि ringtones. कितने इसमें रिंगटोन्स हैं। सैमसंग गैलेक्सी जितने भी हैं तमाम के रिंगटोन्स और नोटिफिकेशन। 722 ringtones. ये देखें, ये भी फोल्डर वाइज इसके अंदर भी फोल्डर। 478 20K Galaxy S8 Galaxy S8 478K Galaxy Note 5 Pro 2015 478K Galaxy Note 5 Pro 2015 Android 5 Best 2015 No. Android Best Youth Galaxy मैंने पहले ट्यून Samsung चलाई है। 12S Progress और दोस्तों इस 100 ट्यून को आगे करने का तरीका पता क्या है? ये आपको मैंने नहीं बताया, सॉरी, कि राइट टू लेफ्ट टू फिंगर से स्वाइप करना। जैसे हम स्क्रीन का पेन चेंज करते हैं इस तरह इसको आगे करना है। ये देखें, मैं अगली ट्यून इससे आगे वाली ट्यून, ये इससे आगे वाली, ये तो इसमें भी एक डाउनलोड कर लेते More हैं। options button Download डाउनलोड ZEDGE कर लिया। Item downloaded तो जनाब इसी तरह से Back ये button. चलेगा और मैं आपको ये भी दिखा भी Home देता हूँ button. कि ये कहाँ पर Home मौजूद screen 2 होगा। of 3 File Manager कि मैं स्वाइप करके File नहीं Manager ढूंढता। Release more space 30 all files internal storage 30 download 2021 WhatsApp 20 ZEDGE ये आपका एक फाइल मैनेजर में 2021-01-05 एक फोल्डर शो होगा, फाइल मैनेजर। तो सॉरी, फाइल मैनेजर में आपका एक फोल्डर शो होगा ZEDGE रिंगटोन्स। WhatsApp 20 ZEDGE 2021-01-0 notifications 20 notification underscore sound इसको आपने ऊपर करना है क्योंकि वो मैंने खुद अपना फोल्डर बनाया हुआ 2021-01-05 है। नोटिफिकेशन अंडरस्कोर साउंड जो है उसको आपने ऊपर HTC underscore notific HTC underscore reactive 7 million 4 back button ये देखें, ये हम यही ट्यून replay video button ये मेरा वीडियो इसलिए बोल रहा है क्योंकि मैंने इसमें से म्यूज़िक प्लेयर को अनइंस्टॉल किया हुआ है, तो ऑडियो पे भी ये वीडियो बोलता है। मेरे पास यूट्यूब म्यूज़िक है, वो ऑडियो भी हो तो ऐसे बोलता है। चलो मैं back button file manager HTC back button इसका एक ओरिजिनल शो होगा और एक इसकी कॉपी, जो कॉपी है वो नहीं चलेगी। HTC the file format is not supported दूसरी कॉपी थी, ये नहीं चला ही नहीं, वो कह रहा था फाइल नॉट। back button इससे पीछे हम चलें तो notification ringtone 2021-01 ringtones 2021-01-05 ringtone 2021-01-05 ये आपको मिल जाएगा, या ZEDGE कोई अलग से फोल्डर बनेगा पहला ZEDGE, उसमें ये चला जाएगा। तो funny underscore hobby underscore J5B519 back button डाउनलोड की थी जनाब। back button
और File आपको और manager. भी दिखा देता हूँ यार। Vertical underscore music app YouTube music. Back button. हर मोबाइल का पता तो है आपको भी कैसे उसकी रिंगटोन Back button. File manager. तो दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद Home आई है button. Home screen 2 of तो 3. लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें। तो फिर मिलेंगे किसी अगली वीडियो में, उस वक्त तक अपने दोस्त मोहम्मद अवैस को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह।